हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जीडीसी मेडिसिन में। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन मोंटेयर एलसी टैबलेट के बारे में। जी हाँ, मोंटेयर का जो एलसी टैबलेट है एक ऐसी टैबलेट है जो कि आपके एलर्जिक सिम्टम को बहुत ही अच्छे से ट्रीट करती है। जी हाँ, जब आपको जुकाम हो जाता है, सर्दी होती है, खांसी होती है, नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, छींक आना, एलर्जी एवं अस्थमा से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हैं, इन सारी समस्याओं में ये टैबलेट बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद मानी जाएगी। तो आज हम बात करेंगे इस मोंटेयर एलसी टैबलेट के अंदर मेन कंपोजिशन, कंटेंट, क्या क्या चीज़ें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस टैबलेट की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस न होने पाए। जी हाँ, मोंटेयर एलसी टैबलेट के अंदर अगर हम मेन कंटेंट की बात कर लें तो दो चीज़ मिली होगी। सबसे पहला है लिवोसेट्रिजिन जो कि 5 mg के अमाउंट में मिला होगा, और मोन्टेलुकास्ट जो कि 10 mg के अमाउंट में इस टैबलेट के अंदर मिला होगा, इसीलिए इसका नाम मोंटेयर एलसी पड़ा है। बात करेंगे कौन सी कंपनी बनाती है, तो सिप्ला लिमिटेड जो कि एक बहुत ही अच्छी कंपनी है। रूम टेम्परेचर पे इसे स्टोर कर सकते हैं और एक स्ट्रिप में लगभग 15 टैबलेट आती है जिसकी कीमत 300 रुपये के आसपास आ जाती है। फिर हम बात करेंगे उपयोग की। इस टैबलेट का उपयोग कहाँ कहाँ देखने को मिलता है, तो ये मेनली आपके एलर्जिक सिम्टम को दूर करने के लिए यूज में लाई जाती है। खासकर एलर्जिक राइनाइटिस जिसमें आपका नाक से पानी आना होता है, आपकी नाक बंद हो जाती है, जकड़न हो जाता है, आपका एयरवे जो है वो ब्लॉक हो जाता है, बहुत ज़्यादा छींक आती है, इचिंग होता है, आँख से पानी आता है, और भी अलग अलग जितने भी एलर्जी के सिम्टम है ना, उन सारे सिम्टम में ये आपका मोंटेयर एलसी आप दे सकते हो और इसका बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिल जाता है। फिर हम बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम कैसे करता है। देखिए, इसमें दो अलग अलग कंटेंट है, दोनों का अपना अपना रोल होता है। मोन्टेलुकास्ट की बात कर लें तो ये आपका सर्टेन नेचुरल सबस्टांस जिसे हम ल्यूकोट्राइन कहते हैं उसे ब्लॉक कर देता है। अब यही ल्यूकोट्राइन क्या होता था, एलर्जी वगैरह कॉज करता था, आपका एलर्जी वगैरह कॉज करता था, तो वही आपका मोन्टेलुकास्ट इसको ब्लॉक कर देगा तो स्वेलिंग वगैरह जो होती है वो रिड्यूस हो जाएगी। आपका जो एयरवे, जो नाक बंद वगैरह है, एयरवे ब्लॉक है, वो रिलैक्स हो जाएगा, वो आपका खुल जाएगा। साथ ही साथ सांस लेने वगैरह में आपको आसानी होगी। ठीक है, तो इस प्रकार से ये वर्क करेगा। लिवोसिट्रिजिन की बात कर ले तो एक एंटी हिस्टामिनिक कैटेगरी की ड्रग है। हिस्टामिन एक ऐसा केमिकल मैसेंजर जो कि आपके एलर्जिक रिएक्शन के लिए जाना जाता है, तो उसी को ब्लॉक कर देगी, इनहिबिट कर देगी, तो आपके जितने भी एलर्जिक सिम्टम आ रहे थे ना, नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, छींक आना, अदर जितने भी स्किन से रिलेटेड एलर्जी वगैरह है, सब कुछ यहाँ पे ठीक हो जाएगा इस लिवोसिट्रिजिन के द्वारा। तो यहाँ पे दोनों अलग अलग कंटेंट अपना अपना यहाँ पे रोल प्ले कर रहे हैं। फिर हम बात करेंगे इसके डोजेज, सही डोज क्या होना चाहिए। देखिए, सही डोज तो आपके डॉक्टर के हिसाब से रहेगा तो ज़्यादा सही है, क्योंकि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से बताते हैं। वैसे कॉमनली आप 1 से 2 टैबलेट दिन भर में आप ले सकते हो। फिर हम बात करेंगे इससे जुड़े कुछ सावधानियाँ, क्या सावधानियाँ रखनी है, तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा न लें, बच्चों की पहुँच से दूर रखें। मोंटेयर एल्सू को ब्रेस्ट फीडिंग जो मदर है उनके लिए अनसेफ मानी जाती है, तो आप न लें, या तो डॉक्टर की सलाह के बाद अगर वो जैसा आपको प्रीफर करें वैसे आप काम करें। साथ ही साथ इसको खाने के बाद थोड़ा सा अलर्टनेस डिक्रीज हो सकता है, तो ड्राइविंग वगैरह करना अवॉइड करें। फिर हम बात करेंगे साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट वैसे तो जल्दी नहीं आता, लेकिन अगर आप सही तरीके से यूज़ नहीं किए या आपको सूट नहीं किया तो जैसे आपका जी मचला सकता है, डायरिया की कंडीशन, स्लीपीनेस फील हो सकता है, माउथ में ड्राइनेस या थोड़ा सा थकान या हेडेक की समस्या देखने को मिल सकती है, जो कि रेयर है। सही तरीके से यूज करोगे तो नहीं आएगा। ये था आपका मोंटेयर एलसी टैबलेट, एक ऐसी टैबलेट जो कि आपके सर्दी, खांसी, जुकाम, बंद नाक, एलर्जिक कंडीशन, अस्थमा वाली कंडीशन में भी बहुत ही अच्छा उपयोग में लाया जाता है। इस टैबलेट की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला टैबलेट किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखते जाइएगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अन्य मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच, ऑल द वेरी बेस्ट।